الله في الأراضين المهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفدا ولعنة الله على آذائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. جب امام حسین علیہ السلام مدینہ سے نکلے تو اپنا وصیت نامہ اپنے بھائی جناب محمد ابن علی جو تاریخ میں محمد حنفیہ، محمد ابن حنفیہ اور محمد اکبر کے نام سے پہچانے جاتے ہیں ان کے حوالے کیا، اور مدینہ سے نکلنے کے اپنے ہدف اور مقصد کی جانب توجہ دلائی اور ارشاد فرمایا کہ میں اکڑ تکبر کے ساتھ جو ظلم کے لیے مدینہ سے نہیں نکلا، میں صرف اور صرف اپنے جد رسول اللہ کی امت کی اصلاح کے لیے نکلا ہوں، میں چاہتا ہوں کہ امر بالمعروف کروں نہیں امر بالمنکر کروں، اپنے جد رسول اللہ اور اپنے والد علی ابن ابی طالب کی سیرت پر عمل کروں. صلوات پڑھیں دونوں. اب اس سے پہلے کہ اصل موضوع کی جانب آیا جائے، ایک آدھ موضوع ایسے کہ جو عام طور پر ان کا ڈسکشن ضروری ہے لیکن وہ موضوع سے ریلیٹڈ نہیں ہوتے تو ان کو بیچ میں لانا بھی مشکل ہو جاتا ہے. پہلا اسی کے حوالے سے عموماً مومنین کا یہ عالم ہوتا ہے کہ امام بارگاہ میں جتنی بھی خدمات ہوں، اب جیسے کہ یہ سب اتنی خدمات کر رہے ہیں، اگر یہ تھوڑا سا ایک پرابلم ہو گیا ٹیکنیکل پرابلم، لہٰذا اس چیز کو زیادہ ڈسکس کریں گے اور جو ہزار اچھی چیزیں ہیں اس کو بھلا دیں. تو کبھی بھی ہمیشہ یہ دیکھنا چاہیے کہ جو اچھی چیزیں ہیں وہ کتنی ہیں، اور اگر کوئی چیز بری ہوئی تو کیا وہ واقعی ایسا ہو سکتا تھا، جان بوجھ کے کیا یا توجہ نہیں تھی. تو اب یہ بھی ہو سکتا تھا کہ یہ سارا نظام ہی خراب ہو جائے، اس فیگر کا تو اس وقت ایک مشورہ دیا جا سکتا تھا کہ وہ لگا کے رکھ دوں، وہ بھی خراب ہو سکتے تھے. تو بڑا اچھا مشورہ ہے کہ چار چھ لگا لوں، تو مشورے جو ہیں وہ تو فری میں بہت اچھے اچھے جو ہیں وہ مل جاتے ہیں، لیکن ہمیشہ کوشش کرنی چاہیے کہ انسان پازیٹیو ہو جب تک کہ کہیں دین میں تحریف نہ ہو. دن میں تحریف ہو رہی ہے، دین کا کھیل ہو رہا ہو، وہ بھی جان بوجھ کے اپنے شعور اور ہوش و حواس میں، تو پھر دین مقدم ہے دوستی یاری محبت اور یہ ساری چیزیں لگا کہ آتا ہے. ہم ایسے میں توجہ دلائی کے بعد اور کہتے ہیں کہ یہ کیوں ایسا ہے کیا ایسا ہے، یہ سب کچھ ہوتا ہے اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن یہ بہت ایک نارمل سی بات ہے. نہ کبھی ہم غصہ ہوتے ہیں، اس وجہ سے مومن سے بھی کہتے ہیں کہ ان چیزوں کو زندگی کا حصہ سمجھنا چاہیے. صلوات پڑھیں اور محمد پڑھیں. کسی بھی نبی نے کبھی بھی کچھ بھی کسی سے نہیں مانگا، مانگا تو اشرف الانبیاء نے، اور وہ بھی کہ حکم خدا مند اور بات بتا رہا، اور کیا مانگا؟ میرے قربا سے مودت کرو. اور مودت اور محبت میں بعض دفعہ جو فرق بیان کیا جاتا ہے کہ محبت دل میں بھی ہو سکتی ہے، محبت یہ کہ حد الامکان اظہار کرو، ان سے محبت کرو گی محبت کرواؤ، محبت کرو گی اور وہ چیزیں جو محبت کا سبب ہیں ان کو بیان کرو. لہٰذا منقبت ہو، رسوز ہو یا سلام ہو یا نوحہ ہو یا مرثیہ ہو یا جس طریقے سے بھی خدمت و اہل بیت علیہم السلام کی، در حقیقت ہو اشرف الانبیاء کی رسالت کی حجرت جس صورت میں ہوتی ہے. اور یہی وہ چیز ہے کہ جو صراط مستقیم کی ضامن ہے. ایک چیز ہے عقیدہ، ایک چیز ہے عمل. عمل اچھا ہو سکتا ہے لیکن اعمال کا دار و مدار جو ہے وہ کس پر ہے؟ عقیدے پر. ممکن ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے وجود کا منکر ہو لیکن بہت بڑا چل رہا ہے، تو کہا جائے گا اس کا عمل اچھا ہے، لیکن یہ نہیں کہا جا سکتا کہ یہ فلانے مسلمان سے رشتہ ہے. یہ ہمارے بعض بہت شدت ہے، اس میں علماء بھی گرفتار ہو جاتے ہیں، جو بعض نصیب کرنے آتے ہیں تو بعض دفعہ
इंसान याद रखे जब बोल रहा होगा तो बैलेंस सरदार तो निकल जाएगा। मिसाल के तौर पर क्या कहा जाएगा, मसलन वो दुश्मन है का नमाज पढ़ रहा है वो तुमसे बेहतर है ना, कतन बेहतर नहीं हो सकता, कतन बेहतर नहीं हो सकता। ये कहा जा सकता है कि शर्म का मकाम है कि वो दुश्मन अहल बैत हो के नमाज पढ़ रहे और तुम ना, वो दुश्मन अहल बैत हो के पर्दा करे और तुम ना, लेकिन ये कहना कि वो दुश्मन अहल बैत वो कुबरा उनसे बेहतर है ऐसा नहीं। बात करने वाले नसीहत करने वाले तबलीग करने वाले को भी देखना चाहिए कि वो भी सही बात कर रहा है कि नहीं कर रहा। अशरफ अंबिया ने अपने बाद जो सबसे अहम चीज दी हिदायत के लिए और वो उनके लिए नहीं थी, वो अल्लाह की जानिब से था, हजरत आदम से लेके हजरत फातिमा तक के अंबिया की मेहनतों को महफूज करने के लिए वो क्या चीज थी। एक जाए इमामत मौला अमीर المؤمنین असदुल्लाह غالب على كل غالب صدیق اکبر فاروق حاضر امت یاسر الدین امیر المؤمنین حجت نے ابی طالب اللهم صل علی محمد وعلی محمد۔ اس کے ساتھ ساتھ کہا جا سکتا ہے کیا جی ابھی میں اعلان اس کا بھی ہوا ساتھ میں کون چیز کا بھی ہوا ہمیشہ اعلان ہوتا رہا وہ کیا چیز ہے قبریں امام اللہ وحی طرح अब याद रखें कि बाज दफा बहुत सारी चीजें जब पब्लिक में आती हैं तो वो अच्छी लगने लगती हैं। मिसाल के तौर पर अगर आपसे कहा जाए कि फलाना आदमी है वो कहता है अगर ये चीज तुम कुरान में लिखाओगे तो मैं मानूंगा और कुरान में नहीं लिखाओगे तो फिर इसका मतलब गलत है, तो क्या कहा जाएगा वाहन अच्छा आदमी है, क्या कहा जाएगा अच्छा है कि नहीं तो बुरा है, क्या जवाब है आदमी कहा जाएगा असल शैतान ही कहा वजह क्या है कि गुमराह कर रहा है। जानते हैं कहा पर बिल्कुल एक संसद मसला है, अशरफुल अंबिया फरमा रहे हैं सकलैन, ये आदमी क्या कहेगा आपसे अगर कुरान में है तो मानूंगा अगर नहीं है तो गलत है, ये शैतान ही ये है हकीकत के बाद खुदा के जरिए से गुमराही फैला। यहाँ पर हमें जवाब देना है किसने कहा कि दीन कुरान है, दीन कुरान कतन नहीं, दीन कुरान नहीं है, दीन कुरान का एक सोर्स है, लिहाजा कुरान दीन क्या चीज है किताबों का है और सुन्नत शहादत मासूमीन तालीमात जो शहादत मासूमीन के वजह से। अब अगर ये कहा जाए कि कुरान में दिखाओगे तो मानूंगा, ये चीजें दिमाग में मोमिन में लिया कुरान में दिखाओगे तो मानूंगा, अगर ना ये तरक्की नहीं की ये जल्द की जा रही, ये अशरफुल अंबिया की बसीजत थी इन्नी तारीखों की को मुस्तकलैन तो मुझे छोड़कर जा रहे हो हजवा के बाबरना की बात नहीं, तो रसूल अल्लाह के नहीं रहे अब तुम हो गए रसूल अल्लाह की तोहमीन करने वाले, जिसने रसूल को कहा रसूल को समझाया कि आपकी वसीयत की जरूरत नहीं है किताब खुदा काफी है, जिस पर कुरान नाजिल हुआ उसको समझाया जा रहा है किताब खुदा काफी है। और जब नताइज निकाले जाते हैं तो याद रखें इसी कुरान और सुन्नत, इसी कुरान और सुन्नत, और याद रखें जब कहा जाता है सुन्नत तो सुन्नत से मुराद है सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और सुन्नत आइमा इस्नाशर और सुन्नत जनाब सैयदा सलामुल्लाह अलैहा, या बात पास दीगर सुन्नत रसूलुल्लाह जो इन तेरह के जरिए से नकल हुई, सुन्नत रसूलुल्लाह जो इन तेरह सोर्सों के जरिए से मिली हो और पढ़ाएंगे भी। अब अगर ये कहा जाए कि जो कुरान में ये लिखा है जबकि तफासीर अहले बैत में उसके अलावा भी लिखा हो और फकत उसका शोर किया जाए तो इसका मतलब है ये गुमराही शुरू हो गई, ये गुमराही है। और याद रखें अफराद का एहतराम हो सकता है एक दायरे में, लेकिन जब बार बार टकराव होने लगे दीन से या नजरिया गलत हो तो कहा जाएगा ना ये वाली बात गलत है,
क्योंकि कुरान में लिखा है, कहा जाएगा आप सिर्फ कुरान की बात कर रहे हैं, इससे रिलेटेड हदीस आपने पढ़ी नहीं, नहीं पढ़ी ऐसा कल्पना निकाह अल्लाह वाले सबैन वाली हसबैंड निकाह अल्लाह के जानते हैं ऐसा ही चैन करते हैं राजस्थान करते हैं अल्लाह जिसमें करते हैं। अभी हमारे यहाँ भी हमारी हजरात में से एक ने हजरत आदम की इसमत का इनकार किया और कुरान की दलील के जरिए से किया और ये कह के किया कि अल्लाह सुभानहु व तआला कुरान में फरमा रहा है असा आदम और रब्बहु फहवा और उसके बाद रिवायात का जिक्र नहीं किया बल्कि बाद उसके इंतहाई तोहीन आमेज सिलसिला कहा कि तमाम उलमाए इमामिया कुरान के मुकाबले में यानी पूरी तारीख है हजरत सुगरा और कुबरा ने और पूरी तारीख है आयमा अलैहिस्सलाम ने एक फर्द ने अब हकीकत की बात की है और इधर तमाम उलमाए इमामिया कुरान के मुकाबले में खड़े। अब यहाँ पे कहा जाएगा वो कुरान के मुकाबले में नहीं खड़े, आप सकलैन के मुकाबले में खड़े, आप हसवना किताब अल्लाह की बात कर रहे हैं। आपने तो सवाल ही नहीं किया कि अगर यहाँ पर आयत गया तो इसके साथ अहले बैत ने क्या करना है। ये जो बात इस्लामी फिरके आपको ताज्जुब होगा अल्लाह की जिस्मानियत के बारे में आपको ताज्जुब होगा, वासी में पढ़ते तो नहीं है किताबों में अल्लाह सुबहानहू व तआला जिस्म माशाल्लाह माशाल्लाह दलील क्या है, यही कुरान है जब हसवना किताब अल्लाह वजह क्या है या अल्लाह फौका आएगी खुदा कहा सबातों के ऊपर है तो फिर क्या हुआ जैसे कि आपको बताया कि अल्लाह सुभान व तआला की टांग बना दी और जहन्नम में डाल दिया तो फिर उसके बाद कहा जा रहा है कि हाँ माजल्ला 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 अल्लाह के अर्श पे बैठा हुआ है मोटी मोटी रानी मुंगियारे बाल हैं और शक्ल कैसी है जैसे नौजवान की जिसके अभी बाल ना निकले नतीजा होता है हिबैत को छोड़ने ये नतीजा होता है वजह क्या है इसलिए कुरान में तो हाथ भी है कुरान में पंडलियां भी है कुरान में तो चेहरा भी है तो वो पंडलियों की तस्वीर भी बन रही है चेहरे की तस्वीर भी बन रही है हाथ की भी बन रही है। यहाँ पर अहले बैत अलैहिस्सलाम ने जब हम कहते हैं कि तौहीद का दिफा किया वो इस माना में किया कि यहाँ पर हाथ से मुराद कुव्वत परवरदिगार ताकत परवरदिगार है। जिस तरह से हम उर्दू में क्या कहते हैं कानून का हाथ बहुत लंबा है तो आप ये कह सकते हैं कि कानून एक बहुत लंबा चौड़ा किस्म का की मखलूक है और उसका हाथ बहुत लंबा है बस उनका उसका हाथ बहुत लंबा है जानवे उससे ज्यादा लंबी है और अच्छा बड़ी बड़का आदमी है। कानून बड़ी लंबी चीज है मोटी चीज है उसका हाथ क्योंकि बहुत लंबा है। किसने कहा कि फलाना नहीं फलाना ने कहा कानून का हाथ बहुत लंबा है। ये होता है ऐसे कहा जाता है कि हर जबान में कुछ मजाज होती है कानून का हाथ लंबा है। यदुल्लाह फौका अज़ीम कि खुदा की ताकत तमाम ताकतों के ऊपर। अब अगर चला जाए हसबना किताब अल्लाह का तो नतीजा क्या निकलता है कि अंबिया का गुना हत्ता अशरफुल अंबिया को भी गुनाहगार कह दिया जाएगा। इस वजह से दीन दर हकीकत अशरफुल अंबिया के बाद भी और उनसे पहले भी अल्लाह ने दुनिया में हमें भेजा इम्तिहान के लिए और इम्तिहानों में से इम्तिहान यह है कि आप उससे दीन लेते हैं कि जिसको अल्लाह ने मुअय्यन फरमाया है या उससे दीन लेते हैं कि जहां पावर नजर आ रही है। बस अशरफुल अंबिया ने फरमाया इन्नी तारिकुम फीकुम सकलैन मैं तुम्हारे दरमियान दो ग्रह कर चीजें छोड़ के जा रहा हूं एक किताब खुदा दूसरा है। अब हर मसले में देखना है किताब खुदा क्या फरमा रही है और उसके साथ इसकी तफसीर अहले बैत ने क्या की है। अगर कहा किताब खुदा में जाएंगे तो वहां पर अल्लाह का हाथ मिल जाएगा। अगर खाली किताब खुदा पर आप तवक्कुल करेंगे तो क्या होगा नमाज मिलेगी रकात नहीं मिलेंगी ज़कात मिलेगी उसका निसाब नहीं मिलेगा हज मिलेगा अरकान नहीं मिलेंगे। लिहाजा असल दीन क्या है कुरान और अहले बैत। यही वजह है कि कुरान की तिलावत का सवाब कुरान को देखना सवाब और यही वजह है कि अहले बैत का जिक्र सवाब और उनसे मंसूब आज जो भी चीज है उसका एहतराम का सवाब सवाब है और मोहम्मद वाले अब ये ध्यान रखें कि अहले बैत का किसी से कोई मुकाबला ही नहीं है क्योंकि कोहिन वाली बात नहीं है किसी से कोई मुकाबला नहीं है
اہل بیت کا کسی سے کوئی مقابلہ ہی نہیں. اس کی جو ہے اہل بیت کے مقابلے میں اور جو اہل بیت کے مقابلے میں کسی کو لائے اسے واقعا دل سے ہارے. اہل بیت کا مقام یہ ہے کہ اشرف الانبیاء کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنی رسالت کی اجرت طلب کرو. اور رسالت کی اجرت کیا ہے ہمیں پہلے بھی توجہ دے رہا ہے, اہل بیت نہیں, اہل بیت سے محبت رسالت کی اجرت. یعنی روز قیامت تو بعد میں, آج بھی اگر مسلمان ہوں گے پتہ ہے کب مسلمان ہوں گے, ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ مجھ میں اور رسول اللہ کے مجھ میں اور رسول کی آل میں اگر محبت ہے تو پھر یہ محبت اجر رسالت رسول اللہ ہے, اور اگر یہ محبت ہے تو اجر رسالت رسول اللہ ادا کیا ہے, اور اگر ادا کیا ہے تو ان سے دین لیا ہے, اور اگر مجھ میں اور اہل بیت میں مبتت نہیں ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ میں نے اجر رسالت ادا نہیں کیا, اور اگر اجر رسالت ادا نہیں کیا تو جس دین کا میں دعویٰ کر رہا ہوں وہ دین میرے پاس ہے ہی نہیں. جھوٹ بولتا ہے جو شخص یہ کہے کہ اہل بیت سے مبتت نہیں ہے اور وہ مسلمان ہے نا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا حکم ہے قل لا اسألکم علیہ اجرًا الا المودۃ فی القربیٰ, اس سے کوئی تمہیں اسی جگہ نہیں. اور یہ اہل بیت کی خصوصیات کے بارے میں بیان کریں, کیونکہ آپ محبت کی آ رہی ہے, آپ کو تعجب ہوگا اس قسم کی روشن فکری ہمارے یہاں آ رہی ہے. آپ یاد رکھیں بہت سارے موضوعات ہیں جو خود ہمیں پسند تھے, ہم نے ڈسکس کرتے تھے, لیکن اب اگر ان موضوعات کو ہم ڈسکس کرتے ہیں تو اس وجہ سے کہ اس وقت نوبت یہ آ گئی ہے کہ اہل بیت کے فضائل مومنین میں ہضم نہیں ہو رہے. دشمنان نے اہل بیت کی مذمت مومنین میں ہضم نہیں ہو رہی. بہت سارے ماڈرن موضوعات ہیں, البتہ اس میں تکلیف ماہ محرم اور ماہ ایام عزا کا جو اہم ترین موضوع ہے وہ امامت ہے, کوئی شک نہیں ہے تمام دنیا میں, ایران میں, عراق میں, شام میں, لبنان میں, ہر جگہ. وجہ کیا ہے کہ اصل جو مسائل اہل بیت ہوئے وہ ہوئے اسی وجہ سے کہ امامت اہل بیت تنگ آ گئی. اور یہ اصل موضوع ہے خود واقع کربلا کرنا توجہ دے رہا ہے کہ واقع کربلا کو ہم ٹچ کرتے ہوئے مسائل کی جانب چلے جاتے ہیں اور بہت ساری پرسنالٹیز کو بالکل ہم نے فراموش کر دیا. اب رہ گئے بہت سارے ایشوز, تو وہ تھوڑے سے جیسے ہم ڈسکس کرتے ہیں کرنے چاہیے. بہت ساری سیاست ہونی چاہیے, اقتصاد ہونا چاہیے, آپ یورپ امریکہ میں کیا کرنا چاہیے ہونا چاہیے, فیملی کا مسئلہ ہونا چاہیے, لیکن پوری مجلس ہی فرض کریں مخالف نہیں ہے, اس کو حرام نہیں کیا کسی نے, لیکن فرض کریں پورا اشرا جو ہے ہم اس کے اوپر ڈسکس کرنے کی پیٹ میں بچہ ہو تو اس کا کیا عمل ہوں. بڑا اچھا موضوع ہے, لیکن ہر زمانے کی ایک مناسبت ہوتی ہے, حریر میں حریر اور موبائلہ میں موبائلہ اور محرم سے گڑبڑا ہو. حج بہترین عبادت ہے, پورے ماہ محرم حج کے ارکان بیان کرتے ہیں. آخر میں آپ کہیں مولانا حج حج اللہ کا حکم نہیں ہے. ہاں اللہ کا حکم تو ہے ماہ محرم کے لیے نہیں ہے. آیا پوری قوض مسائل ہو جائے مجلس نا, لیکن تھوڑی بہت ہو جائے کہ حج. آیا پوری سیاست ہو جائے نا, تھوڑی بہت ہو جائے کہ حج نہیں. آیا پوری اخلاقیات ہو جائے محرم کی مجلس نا, تھوڑی بہت اخلاقیات بھی ضروری ہے. آیا سارے کرنٹ افیئر ہو جائے محرم میں ڈسکس نا, لیکن تھوڑی بہت کرنٹ افیئر بھی ضروری ہے. آیا تمام دنیا کی سیاسی تنظیموں کو ڈسکس کیا جائے محرم میں نا, لیکن وہ بھی ضروری ہے. اصل موضوع امامت اور مظلومیت اہل بیت رحمۃ اللہ علیہ وسلم, خصوصاً مظلومیت امام حسین علیہ السلام والسلام, یہ مین موضوع ہمیشہ سے مومنین میں رہا ہے. اور ابھی بھی تمام علماء مراجع کے یہاں مجالس ہوتی ہیں, ابھی بھی تمام علماء جو مراجع مجالس پڑھتے ہیں ان کا اصل موضوع ہی امامت, اور اس کے ساتھ ساتھ مسائل امام حسین علیہ السلام والسلام سبق میں پر محمد حنبل اور اس کے علاوہ بہت ساری کتابوں میں چار فقہ ہیں, ان میں سے جناب احمد ابن حنبل ان کے فرزند تھے عبداللہ, ان سے روایت نقل ہوئی تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد سے کہا کہ اشرف الانبیاء بعد کون افضل ہے, انہوں نے کہا کہ پہلے خلیفہ تھا ان کے بعد کون, دوسرے خلیفہ ان کے بعد کون, تیسرے خلیفہ, روحانی کا کہ علی کہاں گئے,
वो कहते हैं मेरे वालिद ने कहा कि ना सवाल था कि असहाब में कौन अफजल है, तो उन्होंने कहा कि लतीफ से, उन्होंने कहा अली। तो कहते हैं मेरे वालिद ने कहा हुआ मैंने अहले बैत, अली अहले बैत में से ला युकासु बिही अहदा, अली इब्न अबी तालिब से किसी का कोई कयास नहीं। बस अहले बैत का जो मकाम है याद रखें वो सिरात मुस्तकीम है। अहले बैत को ना समझे कि वो फिरके की चीज है, अहले बैत को ना समझे कि मजलिसों मिलाद के लिए उसको गर्म करने के लिए, ना अहले बैत मजलिसों मिलाद में महफिल को गर्म करने के लिए पता जिसमें मोहब्बत है वो खुश होता है, अहले बैत के मसाइल सुन के जिसको मोहब्बत है वो गम करता है। लेकिन असल में याद रखें अहले बैत दीन हकीकी है, बाद अशरफुल अंबिया, और जब तक अहले बैत का जिक्र है उस वक्त तक ये दीन काफी। अब क्योंकि आज की ये रात और ये मसाइल मंसूब है हजरत कासिम से, उनको डिस्कस करने से पहले अब एक दो अखलाकी मौजू भी बयान करें। एक आलिम थे जिससे पता चले कि बास के काम का क्या तरीका होता है। एक आलिम थे तहरान में, तो बोला उनके दर्जा को बलंद से बलंद फरमाए, और उनका नाम था आवा मेहंदी, आवा सैयद मेहंदी अलमान, इलमी दर्जे पे भी बहुत बलंद फारिस यानी मुश्तहद और बस। लेकिन जो तहरान में थे तो उनके इलमी दर्जे भी बचाने थे। तकरीबन 55 साल पहले उनका इंतकाल, काम इंतहाई बाज ऐसे थे, तो हमारे भी कुछ लोग उनके साथ होते थे उनको गाइने थे, तो जिनमें से एक वाक्य आपको बताया जाए और बाद में मौका मिला तो और बताया जाए। ये भी एक तरीका होता है दीन की खिदमत का। तहरान में एक इलाका था, सुखदेव से बयान करें कि बहारिस्तान, बहारिस्तान जो है तहरान की बदनाम तरीन जगह थी अलहमदुल्ला, और उसको नासिर की शाहजहां के जमाने में, आचार्य के जमाने में बनाया गया था बहारिस्तान, और वो जमाने की सबसे मॉडर्न जगह और सबसे ज़्यादा अजाशी का मरकज था। वहाँ पर जितने भी नाच उगाने और उस खुशबू की महाफिल थी वो उस बहारिस्तान में। एक साहब जो मेहंदी प्रोग्राम के कुछ दिन करीब आए तो उन्होंने मेहंदी प्रोग्राम को देखा कि वो मेज़बान को बुला रहे हैं, और बुलाने के बाद इसने करीब से सुन लिया कि जो वादा किया है वो मुझे दो लाख, मशीन को बड़ा नहीं समझ रहा था, उन्होंने करीब पैसे मंगा लिए और वो डाले जेब में। उस आदमी ने देखा कि ये तो बिल्कुल ही गंदोई हुई है। बाद में उसके बाद नजर सब हुई तो वो आदमी वहाँ का बिजनेस मैन था, उसने कहा मेरा ड्राइवर आपको छोड़ आएगा और साथ में वो एक मोमिन भी ले गया उनके साथ होता था, वो भी बैठ गए। अब जब यहाँ से चले गए तो इतना बड़ा आलिम बुजुर्ग वो कह रहा है कि जरा बहारिस्तान की तरफ ले रहे हैं, जरा बहारिस्तान आ जाना, बहारिस्तान क्यों क्या हुआ, हाँ बहारिस्तान, हाँ बहारिस्तान में कहा, उन्होंने कहा वहां पर एक क्लब है आमून, वहां क्लब में जाना है, हाँ वो तो उसका ईमान पहले ही खराब था, वो तो और खराब हो गया। ड्राइवर था उसका मैनेजर बिजनेस मैन था, ये अयाम फातिमी शहादत जनाब से जुड़ा, ये बहारिस्तान और मौलाना बाद में कहते हैं आप मुतमईन जो कह रहे हैं, हाँ। अब उसके बाद उन्होंने कहा कि
अंदर जाओ और वो जो बेचारा शरीफ है जाते भी शर्मा है, अंदर जाओ और कहो फलानी आई है लड़की माँ, एकदम से लड़की आई बोले दीदार दे तो भाग गए। वो उनके मारने के बाद पता चला दास्तान क्या थी, उन्होंने तौबा की, सफा की, मैंने जल्दी तरह से रखी जाए तो जाए ऊपर के दिन आदमी इससे कहा आदमी से तुम बाहर जाओ। लड़की को उन्होंने कुछ दिया, बातचीत की, सोच रहा आप अपने आप को घर आते। घर आने के बाद इसकी और उसकी मुलाकात हुई बाद में और कहा कि मैंने तुम्हें कहीं देखा है, इसने कहा कि हाँ देखा था, कि मैंने तवाम के साथ देखा था, कहने का बड़ा दोनों ही आदमी दिखता ये वो क्या हो रहा है, कहने का यहाँ हर गया कहने की कि क्यों तुम ऐसे हो गए हो, कहने का उस दिन याद नहीं कि वहाँ ले गए थे राजस्थान, राजस्थान के बाद उसके बाद ले गए थे आमान के, हाँ क्या हुआ, कहने की तुमने किसी से कहा तो नहीं, कहा कुछ लोगों से कहा है, कहने लगे नहीं कहना मैं तुम्हें बताता हूँ क्या हुआ। कहते हैं कि मैं भी शक में पड़ गया था, लेकिन उसके बाद मैं दूसरे दिन दोबारा गया और उस खातून का पूछा तो पता चला वो अब नहीं आती। मैंने कहा कहाँ रहती है, तो उसके घर का पता चला मैं वहाँ गया। जब घर गया तो मैंने कहा ये क्या मामला है आपका, मेहंदी करवाने तुमने क्या कहा, क्यों आए थे। तो खातून कहती है कि मैं अच्छे घर की हूँ, मैं बेवा हो गई थी, एक मेरा बच्चा है, हालात बहुत खराब थे, दुआ कर रही थी, एकदम से मैं भावुक हो गई थी कि बस मैं कुछ नहीं करती और मैं गुनाह की जगह पर चली गई, जबकि मेरे खानदान में रक्स मौसीकी और ऐसी जगह पर जाना बिल्कुल सही नहीं है और आला कलाम को किसी ने बता दिया और उन्होंने मुझे बुलाया, कहने गाड़ी में क्या बात हुई, उन्होंने कहा गाड़ी में ये बात हुई कि मैं देख के हक्का बक्का थी कि आज इस जगह पर एक हमामे वाला सैयद आया है, तो उन्होंने पूछा कि यहाँ क्यों आ गई, तो कहा कि खुदा मेरी सुनता नहीं है, मजबूर हूँ, पैसा नहीं है। तो उन्होंने कहा कि मैं आज अपनी माँ हजरत फातिमा की मजालिस से फारिग हुआ हूँ और जो मुझे हदिया मिला है मुझे कुछ नहीं मालूम, ये मैं तुम्हें देता हूँ। तो खातून कहती है आपकी माँ हजरत फातिमा की पसंद में मजबूर हो गई थी, तो कहा अगर तुम मेरी माँ हजरत फातिमा का एहतराम करती हो तो उसे दोबारा ना आना, तुम्हारे लिए मैं सब कुछ इंतजाम करूँगा, इधर ना आना। यह आदमी कहता है कि बाद में मैंने उसी खातून से शादी की। ऐसे केस तहरान में खुसूसन इस किस्म की खवातीन और लोगों के साथ इतने उनके थे कि कौम की तारीख में ऐसा जनाजा कि जिसमें तहरान की बहुत ज्यादा खवातीन और बहुत ज्यादा मर्द और बहुत वास्ते तहरान के दादा दियों की फौजों की फौजें जा रही थी, लेकिन उनका तरीका क्या था कि एक दफा किसी जगह पर कुछ लोगों ने जिनको हमदौर पर उनका कहा जाता था, कुछ लोगों ने कहा कि हम तो गुनाहगार हैं, तो उन्होंने कहा यानी हम गुंडे हैं, तो उन्होंने कहा कोई मसला नहीं, तुम भी हो मैं भी हूँ, बेचारे सीधे साधे लोग कहने लगे आप भी गुंडे हैं, कहने लगे देखो मैं भी गुनाहगार हूँ तुम भी गुनाहगार हो, तुम लोग सीधे हो, तुम्हारे गुनाह खुल रहे हैं, हम तेज हैं, हमारे गुनाह खुले हैं, ऐसे प्यार से सर्वात में और मोहम्मद वाले में बाबा मेहंदी तमाम और तमाम उमर मराजी बुजुर्गान दुनिया से गुजर गए, उनके दर्जात की बुलंदी के लिए और मोहम्मद वाले मोहम्मद सर मिसाल इसलिए दी कि जबकि जहाँ भी किसी की हिदायत का इम्कान हो इंसान हिदायत करे। बिल्कुल ऐसे एक वाकया हुआ और उसके बाद उस खातून से उनकी मुलाकात हुई, कभी अगर मौका मिला आजकल याद आए तो बताएंगे। इंसान का मुमकिन का काम यह है कि फकत जब जब मुमकिन हो, जहाँ जहाँ मुमकिन हो, जैसे जैसे मुमकिन हो, लोगों को अल्लाह सुबहानहु व तआला और अहले बैत अलैहिस्सलाम की दावत है। अब यहाँ पे मुमकिन हो जा सकता है किसी को भेज सके, लेकिन खुद उनका अमाने में जाना और उस खातून से कहना कि अयाम फातिमा की मजलिस पढ़ के आ रहा हूँ और ये जनाब सैयदा के मसाइब के फेवर मुझे दिया है, मुझे नहीं पता तुम्हें मेरी माँ का वास्ता, अब ये ना करना, ये काम कोई और नहीं कर सकता था किसी को अगर नहीं करके सलाह पाएँ और मोहम्मद वाले अब आजादारी के बारे में हमने कहा डिस्कस करेंगे। एक प्रॉब्लम जो आमतौर पर होता है वो ये होता है कि ये हमें सही लग रहा है, ये हमें सही लग रहा है, ये हमें सही लग रहा है, तो याद रखें इस तरह से करें तो बहुत सारे प्रॉब्लम हो सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें बहुत सारे लोगों को सही लगती हैं।
इसी तरह से बात सीधे कहीं होती है, बात सीधे कहीं होती है। हजरत कासिम से रिलेटेड एक मौजू आता है, वो शादी का है, और फिर रस्म रसूम के अतबार से मौजू आता है, वो उनकी मेहंदी का। अब यहां पर हमें देखना है कि मराज हुसैन का। अब मिसाल के तौर पर कहा एक साहब ने, क्योंकि हर साल हजरत कासिम की शख्सियत को मस किया जाता है, असैसिनेशन किया जाता है, हजरत कासिम को माजल्ला की गुनाह की जरूरत जा रही है शादी के अंदर। हाँ, ये डिस्कस किया जा सकता है, हुई नहीं हुई। याद रखिए कि ये मौजू हाँ में भी है, ना में भी है, बाकी भी मौजू है। अशरफ अल-अंबिया 12 को पैदा हुए या 17 को पैदा हुए, दो दफा पैदा हुए, कितनी दफा हुए पैदा? 12 का कौल हमारे यहाँ भी है अहले सुन्नत में भी है, 17 का कौल हमारे यहाँ भी है अहले सुन्नत में भी है। जनाब सैयदा की शहादत के अखबार आप जानते कितने हैं? हमारे यहाँ दो मशहूर कौन है, 13 जमात अल अवल, 3 जमात अल-हुसैन, लेकिन उनके जो अखबार हैं 15 अखबार हैं कम से कम, वो तो हमने जमा किए। शहीद हुई ना, शादी हुई या नहीं हुई? हुई तो कोई नहीं आई, नहीं हुई तो क्या समस्या? बच्चे की शादी नहीं होती, उनके मामले ज्यादा हूँ डिस्कस हो सकता है, और किसने कहा इस्लाम में नहीं होती? अगर वही किसी बच्चे की शादी करना चाहे तो इस्लाम में तो होती है। हम नहीं कह रहे हुई, बात ये हो रही है किसी के ऊपर इतना मौजू बना देना कि जैसे वो बिल्कुल एक दुनिया का अहम तरीन मौजू हो गया। और सिर्फ यही है ना, सैयद मुर्तजा जो सैयद रजी जिन्होंने नहज बलागा जमा की है, सैयद मुर्तजा का खुद एक कौल है कि हजरत कासिम की शादी हुई इमाम हुसैन की बेटी जिनका नाम था जुबैदा, क्या कहेंगे उनका? तो तारीखी मौजू है, उलमा ने ये भी कहा है ये भी कहा। क्या यहाँ पे कहना चाहिए कि हाँ ये भी है ये भी है? मिसाल के तौर पर हम यही पढ़ते शादी का, लेकिन अंदाजे के पीछे पड़ जाए वो भी सोल्यूशन है। अब मौजू आ जाता है कि मेहंदी होती है ये इंडिया की हिंदुमानी चीज है, किसने रखा? हमें भी आज तक कोई मेहंदी की चीज नहीं उठाई, लेकिन जब बात इलमी होती है तो इलमी सही कर सकते। नहीं, हम मेहंदी खड़ी करते कि ईरान नहीं होती, ईरान में नहीं होती, किसने कहा? जितनी मेहंदी ईरान में और इराक में होती है उसकी 1% इंडिया पाकिस्तान में, 1% तो पूरा पूरा जुलूस होते हैं। बाद में बैठना जाए तो यहाँ पे चला के पूरा पूरा जुलूस होते हैं। नहीं, ये इंडिया की चीज है, उसमें इंडिया की चीज है, ये वहां से यहाँ याद रखें। इंडिया पाकिस्तान की आजादारी में हर हर चीज हमारे सामने आप रखें, हम आपको बताएंगे ईरान के रात किस इलाके से आएंगे, हर हर चीज। बल्कि ईरान इराक में जितनी है और खुशन ईरान में जितनी आजादारी के रूसों में सब बहुत अच्छी है, और हर चीज के पीछे एक ना एक इंडिकेशन है इस वाकई की। मिसाल के तौर पर तबरेज में होता है तश्त गर्दानी, तश्त गर्दानी जो है क्या है? पानी लेके चलना, और उसमें आम तौर पर शहादत इमाम हुसैन के पानी से भी मंसूब है, और साथ में है हजरत के हुक्म पानी पिलाने का, उस वाक्य को करते हैं तश्त गर्दानी कहते हैं। ताबूत नहीं होगा ईरान में, कभी आप बैठे चीजों को भी तरीके से डिस्कस करें। ईरान में यस में उस ताबूत को कहा जाता है नकल गर्दानी, और वो नकल गर्दानी वाला ताबूत आपके कमरे के बराबर होगा। इसके बाद आप चाहें तो आपको फोटो भी दिखा दें, तो उसके ऊपर जो नारे लगाने वाला खड़ा होता है वो इतना सा नजर आ रहा होता है। आप जानते हैं प्रॉब्लम क्या होता है? प्रॉब्लम ये होता है कि इंसान चाहता है कि कुछ चीज मुझे पसंद नहीं आ रही, उसे किसी तरह से रिजेक्ट कर दूं। आपको पसंद नहीं आ रही है ना, कि हिंदुओं के रस्म हिंदू ही करें, ये कहना ईरान के रास्ते। अब यहाँ पे बराबर से सवाल हुआ कि क्या ये जायज है? खुद आ रहे बहजत ने और अक्सर मराजे ने वादे फरमाया कि इस उनवान से कि शायद शादी हुई, या इस उनवान से एक माँ की तमन्ना होती है, और अगर कोई नस्बत ना दी जाए, असल क्या कहा जाता है कि आप ये ना कहें कि आयमा ने कहा,
स्टूडेंट्स। अब मिसाल के तौर पर इराक में जब जवान शहीद होते हैं तो आपने देखा होगा जो अभी शहीद हो रहे थे दाइश के मुकाबले में, तो गाड़ियां सजाई जाती थी उनकी, दूल्हा की गाड़ी की तरह। तो कहा जाएगा क्या ये दूल्हा की गाड़ी रसूलुल्लाह सजाते थे ना, मौलानी सजाते थे ना, आलमा सजाते थे ना, बस इराक बेटा थोड़ी ना। ये बताया जा रहा है कि एक माँ अपने बेटे को कुर्बान कर रही है आलमा के हरम को बचाने के लिए, उसकी शादी की उम्र थी, उसकी शादी नहीं हुई लेकिन उसका जनाजा उठ रहा है, रात की रात से इराक में मूवीज मौजूद हैं जो अगर इसके लिए कुरान हदीस की जरूरत नहीं है। हमारे यहाँ बाजों बिल्कुल सेल्फियों की तरह से जा रहे हैं, ऐसा नहीं है। बेदत ना बेदत जब होती है कि जब ये कहा जाए कि जो कुरान में लिखा है गाड़ी से जाओ, अहदीस में लिखा है कि ऐसा करो, फिर बेदत हो जाएगी। लेकिन कहा जाए कि याद को मनाने के लिए कुरान कोई शर्त नहीं। हमारा काम है मराजोजाम से सवाल करें, मराजोजाम है उनसे सवाल करें, अगर उनके खतरे में फर्क हो जिसकी हम तकलीफ करते हैं उनसे सवाल करें। दिल चाहता है करें, दिल चाहता है। तो हजरत कासिम की शादी के बारे में दोनों अफवाह, बहन भी हुई नहीं हुई तो कोई बेदत नहीं। हाँ, लफ्ज बेदत का इस्तेमाल करना जो हमारे यहाँ शुरू हो गया है, याद रखें ये बिल्कुल सर्दियों वाला आ रहा है। बेदत हमारे यहाँ लफ्ज इस्तेमाल होता है उस चीज के लिए इस्तेमाल होता है कि अगर हम इसकी नस्बत अल्लाह रसूल और आइमा की जानिब दें तो बेदत। अब अगर आपको बेदत के बारे में बताए तो आपको ताज्जुब होगा, नमाज के बाद हाथ मिलाते हैं लिखा ही, आपको ताज्जुब होगा। हम भी ये समझते थे मुस्तफा में से मैं मुझे कुम में उलमा ने टोका बाज दफा, तो बड़ा अच्छा हुआ, उन्होंने कहा हाथ मिलाओ लेकिन इसको मुस्तफा समझ के ना मिलाना, ये ना समझ के मिलाना कि नमाज के बाद ये हुक्म है कि हाथ मिलाना चाहिए, मिलाओ अच्छी बात है, गले मिलना है गले में मिल लो, मम्मी से जब आज लोग ऐसे दायरा बना के मिलने मिल लो, हर नहीं अच्छा है, लेकिन ये ना समझना कि ये मुस्तहबात में से ताकीबात में से और कहीं रिवायत है कि आइमा ने फरमाया कि नमाज के बाद भी ऐसा करना है। यहाँ पे कहा जाता है कि अगर कोई कहे कि जी हाथ मिलाने का जिक्र जो है वो रिवायात में है, या ये कि जैसे पाकिस्तान में आपने देखा होगा ऐसे घूम के 15 आदमी मिलते हैं, मिलने के बाद कहते हैं मिसाल के तौर पर दुआए इमाम ज़मान, या मिलने के बाद कहते हैं रहमतुल्लाह फातिहा, तो बाद में कोई सोचे नहीं है रिवायतों में है कि सीधे हाथ से ऐसे घूमना शुरू करें, उसके बाद रिवायतों में है कि आखिर में कहें रहमतुल्लाह फातिहा, उसके बाद जो है दुआए फर्ज पढ़ें, कहा जाएगा सारे काम अच्छे हैं रिवायत में। अब अगर कोई जानते हुए नस्बत दे अल्लाह रसूल की जानिब से, फिर कहा जाता है कभी उधर से, लेकिन अगर किसी काम को किया जाए कल्चर के तौर पर, अगर किसी काम को किया जाए किसी याद को ताजा करने में, इसमें कतन किसी कसम का भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। सबक में और मोहम्मद मौजूद है कि इसमें डिस्कस करते हैं, वर्मा भी डरते हैं, बाद वर्मा का प्रॉब्लम ये होता है कि लोग कहेंगे बड़े लकड़िया मुसी हो गए, वो करते हमारे साथ आगे भैर के साथ सारे आमतौर पर कहते तो सुनो हो गए तो हो गए, तो क्या कर लोगे, हमारा काम है महाराजे के खतरे को, हमारा काम है ऐसा भी ऐसा भी कोई सुंदर प्रयाम नहीं है। और खसूसन ये देख के इनके बाद अगर इख्तलाफ हो जाए तो राजे कैसे क्या ज्यादा तो मजलिस से बात अगर चाहे हम आपको लिख देंगे यहाँ चल रहे हैं ताकि बता दे ये ना हो सर दूर कर एक नहीं तो जाए कहीं घर की कोर्ट में ना, आप तो रोडों की कोर्ट में दिखाएंगे, वहाँ बारगाह की कोर्ट में दिखाएंगे, मुख्तलिफ शहरों की कोर्ट में। लिहाजा बहुत सारी रसूम के पीछे एक मस्जिद होती है। बस मैं खुद ये समझता था कि जो हमारे इमाम हसन अलैहिस्सलाम का जो दस्तरखान है ये सब होता है कि रस्म है, हाँ रस्म रिवायत नहीं, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि जब इमाम हसन इमाम हसन का लिबास आया तो कोई वजह थी कि एक का सुर्ख आया एक का सब्ज आया, उनकी वजह क्या वजह थी, कैसी वजह नहीं, इमाम हसन को जहर दिया जाए। बस अगर उस जहर की याद को ताज़ा करने के लिए आपने दस्तरखान सब कर दिया तो मजाक है, अगर आप ये कहें कि इमाम ने फरमाया तो भी, लेकिन आप कहेंगे नहीं हम ये चाहते हैं कि इमाम की शहादत जहर के जरिए से पब्लिक पहचाने लिहाजा सब कर रहे हैं। अब आपको ताज्जुब होगा ये सब दस्तरखान इमाम हसन का इंडिया पाकिस्तान का है ना, हम ये समझते थे इंडिया पाकिस्तान,
लेकिन आप जाए गोबर फारसी में गए आपको यहाँ भी लिखा दीजिए, बाद में कोई बैठने जाए तो बैठे आपके ताजुबों का सुख रहा इमाम हसन गोबर फारसी में जाकर लिखते हैं लता फारसी में, तो आपके ताजुबों का हर हर चीज शख्स पूरे ध्यान में। अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम तो हमारे दोस्त साहब आपके साथ में, हम लोग जाते थे कुम मुहर्रम से पहले आ जाते थे पाकिस्तान, अय्याम अज़ा के बाद पहुंचते थे दोबारा कुम, और जब रुकते थे कुम में तो हम जाते थे अपने मदरसे से हरम, हरम से मदरसे। 20 साल में भी हमें पता ही नहीं चलता था कि घरों में क्या हो रहा है। अब अगर आपने घरों में नहीं देखा तो आप ये नहीं कह सकते कि 20 साल में हमने नहीं देखा, आपने वाकई 20 साल में नहीं देखा, आपने तो 20 साल में शादी भी अटेंड नहीं की, तो क्या होगा। अब हम यही कह सकते कि हमने हरम में निकाह देखा था, तो बस ईरान में सारे निकाह हरम में होते हैं ना, ईरान में निकाह घर में भी होते हैं, उनकी अपनी रस्में भी होती है, और हर वो चीज जो निकाह में होती है वो आपको मिल जाएगी हजरत कासिम की मारी, और वो किसी आदमी में नहीं होगा। सब ये कहा कि इसको यकीन के साथ ना करो, कि आयमा ने कहा ये यकीन भी ना करो कि जरूर उनकी शादी हुई, ज्यादा से ज्यादा दो कि शायद शादी हुई हो, कोई हद नहीं, ज्यादा से ज्यादा ये कहो कि जवान की माँ की आरजू होती है कि मेरे बच्चे की शादी हो, और यही रस्म इत्तेफाक से इंडिया पाकिस्तान में अगर आप देखें बाद जगह जवान पड़ता है तो उसके जनाजे पे फूल डाले जाते हैं, और कहा जाता है कि इसके चेहरे के फूल। अब कोई कहे कि क्या ये रसूल अल्लाह ने किया या आयमा ने किया, कहा जाएगा नहीं, ये एक अरमान के तौर पर उठा जाए सवाल और मोहम्मद वाले। इमाम हसन अलैहिस्सलाम के फर्जंदों में से एक जनाब कासिम शहीद हुए और फर्जंद भी शहीद हुए, वक्त गुजर गया, इमाम हसन की नस्ल से दो उनकी साहबजादियां हैं उम्मुल हसन व उम्मुल खैर, ये असल रसूल शहीद। अब वहां पर डिस्कशन है कि इमाम हसन की अपनी बेटियां थी या इमाम हसन की पोतियां वगैरह थी किसी बेटे की बेटियां, लेकिन आम तौर पर मकातब में लिखा जाता है कि इमाम हसन की बेटियां, अभी रब से बेटियां जो है बना अबिल हसन वो बेटियों के लिए संभाल सकता है और उनकी नस्ल की लड़कियों के लिए, दोनों से दो शहीद हुई हसन आसिम, जनाब हजरत आसिम के भाई शहीद हुए, इसी तरह से एक इमाम हसन के फर्जंद शहीद हुए जनाब हजरत अब्दुल्ला, और इमाम हुसैन की मजलूमियत जहाँ हजरत अली असगर के जरिए से वहाँ एक शहादत हजरत अब्दुल्ला इतने इमाम हसन के जरिए से दिए। वजह यह है कि जिस वक्त इमाम हुसैन का आखिर वक्त था उस वक्त बच्चा दौड़ता हुआ आया, और जिस वक्त इमाम हुसैन पे वार होने वाला था उस वक्त उसने वार करने वाले को मुखातब किया, और जब उसने तलवार चलाई तो बच्चे ने हाथ आगे कर दिए, अब इमाम का आखिरी वक्त था, उनकी आगोश में बच्चे को ऐसा मार के कत्ल कर दिया। जनाब अब्दुल्ला इब्ने हसन, लेकिन एक वक्त आया कि इमाम हसन की जानिब से उनकी इमाम हसन की सौजा ने अपने बेटे जनाब कासिम को तैयार किया। अब जनाब कासिम कम से कम रिवायतों में जिक्र हुआ 13-14 साल के जवान हैं, लेकिन 13-14 साल का नौजवान कद में आमतौर पर एक नॉर्मल कद का हो जाता है, लेकिन चेहरे से बाद में रख हुआ कि जनाब कासिम के इमाम ने मना भी किया, और जनाब कासिम की शुजात और जनाब कासिम के जिक्र की जो वजह है वो पकड़ ये नहीं है कि इमाम हसन के फर्जंद, इमाम हसन के फर्जंद, और जो जनाब कासिम का एक जुमला है कि जो जनाब कासिम को मुनकरिद कर गया, वो जुमला ये है कि इमाम हुसैन ने सवाल किया कई फंडल मौत, मौत तुम्हारे नजदीक कैसी है, जनाब कासिम ने जुमला का अल्लाह मिनल हसन, मौत मेरे नजदीक शहद से ज्यादा शीरीन है, इस जुमले ने जनाब कासिम को तमाम अपने खानदान में मुनकरिद कर दिया। अजरकुम अल्लाह, एक वक्त आया कि जनाब कासिम इजाजत के लिए आए, इमाम ने इजाजत ना दी, यहाँ तक कि उनकी वालिदा ने सिफारिश की, और बाद का मकातल में बयान हुआ कि तावीज के लिए बयान होता है कि इमाम का हक भी मिला कि मेरी जानिब से इस कुर्बानी को कबूल करना। रिवायतों में नकल हुआ, एक वक्त आया कि इमाम हसन ने जनाब कासिम को खुद तैयार किया, इस आलम ने तैयार किया कि हमामे का एक हिस्सा खोल कर उनके चेहरे को ढक दिया, कहीं इस बच्चे की इस जवान की जवानी लोगों की निगाहों के सामने न आ जाए। हुमैर इब्न मुस्लिम नकल करते हैं कि मैंने देखा कि खैमों से एक जवान निकला था कि जो आधे चांद जैसा था,
और आज चांद जैसे से बढ़ा गया है कि उसका आधा चेहरा नजर आ रहा था, आधा चेहरा छुपा हुआ था। और आज तक ना भूलूंगा कि उसके जूते का चश्मा खुला हुआ था और वो सीधे पांव का जूता था। एक वक्त आया कि मुर्रा ने कहा कि अगर मैं इसको कत्ल करके इसकी माँ को हमजादा ना करूँ तो मेरा नाम नहीं, तो हमीद इब्न मुस्लिम कहते हैं कि क्या करोगे कत्ल करके, इसके पीछे तो वैसे ही इतने लोग लगे हुए हैं। एक वक्त आया कि जनाब कासिम ने हैदर कर्रार की फौज का जलवा दिखाया कम सिंह के आलम ने। एक वक्त आया कि फौजों को इधर से उधर कर दिया, यहाँ तक कि एक वक्त आया कि मुर्रा ने हमला किया, हमला होना था तो जनाब कासिम समझ ना सके। एक वक्त आया कि कहीं से तीर चलने लगे, कहीं से तलवारें चलने लगी और रण में निदा गूंजी, अस्सलामु अलैका या अल्लाह, सलाम हो आप पे मेरे चचा। रिवायतों में नकल हुआ कि इमाम हुसैन इस तरह से अपनी जगह से उठे और इतनी तेजी से जनाब कासिम की जान पड़े कि जिस तरह से वो आप शिकार पे हमला करता है, इमाम हुसैन अपनी जगह से उठे और कासिम कासिम कहते हुए जनाब कासिम की जान पड़े। अब जनाब कासिम की जाने पड़े वो जमीन पे गिर चुके थे। इमाम बढ़ते चले गए, इतना शदीद हमला किया कि इधर की फौजें उधर हुई, उधर की फौजें इधर हुई। इसी जाने जनाब कासिम का दम तो निकलने वाला था, अरे दम तो निकलने वाला था, लेकिन दम निकलने से पहले घोड़ों की ड्रापों से लाशा पामाल भी हो गया। अब जो इमाम हुसैन जनाब कासिम के सरहाने पहुंचे, तेरी जुमला कहा ये मेरे कासिम तेरे चचा के लिए बड़ा सख्त है कि तू उसे बुलाए तो वो आ ना सके और आ जाए तो तेरी मदद न कर सके। फिर इमाम हुसैन ने अपना सीना जनाब कासिम के सीने पे रखा। मकातिल में नकल हुआ कि इमाम हुसैन पुश्त की जाने पे चलना शुरू हुए, जनाब कासिम के पांव जमीन पे हाथ भेज रहे थे। तभी जनाब जैनब ने कहा वा हसना वा अलिया। तभी जनाब उम्मे कुलसुम ने गिरिया किया, अजरों को मलल्ला वो जैनब कि जिसके लिए मगादर में नकल हुआ। एक दिन इमाम हसन के पास जनाब जैनब आई तो तश्न जिगर के टुकड़े थे, तो इमाम हसन ने जल्दी से छुपा दिया कि कहीं बहन जैनब की निगाह न पड़ जाए। मैं हाथ जोड़ के मौला से अर्ज करूं कि मौला आपने अपनी कैद को छुपाया, आपने अपने शिकम के टुकड़ों को छुपाया, लेकिन करबला के मैदान में आपका जिगर कासिम पामाल हो गया। जैनब खैमे से निकली वाह हसना वाली या कहते हुए, वहां दिल ये कहता है कि रन में एक निदा गूंजी होगी फातिमा की, वही सदा होगी कि जब फातिमा दीवार और दरवाजे के दरमियान थी, वही सदा बन हुई होगी। अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, अस्सलामु अलैका या बता, सलाम हो आप पे मेरे वालिद माजे, सलाम हो आप पे रसूल खुदा, सलाम पे हबीब खुदा। कल मैं मदीने में दीवार और दरवाजे के दरमियान पिस गई, आज आपका फर्जंद कासिम करबला के मैदान में टापों से पामाल हो गया।